स्वागत है अपने YouTube चैनल MGGS बाय सतवीर सिंह। आज हम पढ़ेंगे डिफरेंट साउंड्स ऑफ लेटर्स, अक्षरों की विभिन्न ध्वनियाँ। इससे हमें पढ़ना सीख जाएंगे हम। देखते हैं, ये जो S है, S की साउंड कहीं कहीं पर स होती है, कहीं कहीं पे ज होती है, कहीं कहीं पे इज होती है। चलो देखते हैं एस की साउंड स कहाँ कहाँ होती है। जैसे स्लीप्स, बुक्स, हैड्स, क्लिफ्स, लाफ्स, ग्राफ्स। अब ज साउंड ज, कब्ज, बेड्स, बैग्स, cows, dreams, girls। ये जो लास्ट में es लगता है इसको is पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? is। जैसे classes, boxes, branches, changes, dishes, prices। ये जो हमारा सी होता है, सी के दो साउंड होते हैं, एक कै और एक स। तो देखते हैं कै कहाँ पर बोलेंगे हम। कॉम, इसमें बी साइलेंट है। कॉम, कॉलर, कैक्टस, कुकुम्बर, कोकोनट, सर्कस। सी की साउंड से कहाँ होती है? सीमेंट, लेस, जूसी, सिटी, साइकिल, पुलिस। ये जो टी के साउंड कई होते हैं। टी का साउंड च कहाँ कहाँ पर होता है? जब भी साथ में आपको टी और यू साथ में दिखाई दे तो उसको च पढ़ना है। क्या पढ़ना है? च। तो कैसे पढ़ेंगे? देखो, मैच्योर, फ्यूचर, रिचुअल, नेचर, एक्चुअल, सेंचुरी। अब टी का साउंड जो है वो टैग कहाँ पर होता है? वाटर, सिटिंग, ट्री, हैट, टब, टेस्ट। अब सी और एच के साउंड जब भी कभी कभी सी और एच आता है साथ में, सी और एच आता है तो उसके साउंड कै, कभी कभी कै होती है, कभी कभी सी एच की साउंड च होती है और कभी कभी सी एच की साउंड श होती है, श शलंगम वाली। चलो कै वाली साउंड पढ़ते हैं सी एच की। केमिकल, कोरस, टेक्निकल, स्टमक, करैक्टर, मोनार्क। अब सी एच जब च बोला जाता है तो देखिए, चिकन, आर्चरी, ऑर्चर्ड, वॉच, चेरी, चेयर। सी एच का साउंड श कब होता है? देखिए, शेफ, पैरासूट, मशीन, ब्रशर, शैंडलियर, मस्टैच। एच का साउंड श कब होता है? फैशन, शू, डिश, क्रशर, शिप, कैश। और जब कभी भी TIO और लास्ट में N लगा हो, TION मैंने पहले भी बताया था कि उसको शन पढ़ना है। क्या पढ़ना है? शन। तो इसको कैसे पढ़ेंगे हम? मोशन, पोर्शन, पोजीशन, फ्रिक्शन, पोल्यूशन, नेशन। ठीक है, आपको ध्यान रखना है जब कभी TION आए तो उसको शन पढ़ना है। आपको बार बार प्रैक्टिस करना है। जैसे मैं बोल रहा हूँ उसकी बार बार प्रैक्टिस करेंगे, बोलेंगे, ध्यान रखेंगे कि कहाँ पर CH
कै बोला जाएगा, कहाँ पे शै बोला जाएगा, कहाँ पर जो भी है। अब आगे देखते हैं। जो हमारा जी है उसका उच्चारण ग कहाँ होता है और जय कहाँ होता है, आगे हम सीखेंगे। चलो आगे कर लेते हैं इसको। हाँ, अब देखो जो जी है ये कहीं पर तो ग बोला जाता है, इसकी साउंड ग आती है, और कहीं पर इसकी साउंड ज आती है, ज ज। चलो देखते हैं। जैसे गेम, ड्रैगन, गम, सॉन्ग, गैस, फ्रॉग। जी की साउंड ज किस किस में होती है? जिराफ, ऑरेंज, इंजन, केज, जैम, जिप्सी। आपको बार बार प्रैक्टिस करनी है। आपको ये देखना है कि सर ने कहाँ कहाँ शब्दों को क्या क्या कैसे उच्चारण किया है, कैसे बोला है, आपको वैसे ही बोलना है। आज के लिए इतना ही। अपने YouTube चैनल MGGS बाय सतवीर सिंह, इसको आप लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर भी करते हैं, कमेंट भी करते रहा करो। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।